हाँ तो भाई लोग, वेलकम टू जी स्कैन। आज मैं आपको बताने वाला हूँ एचपी के 500 कीबोर्ड के बारे में, और फिर हम लोग इससे कंपेयर करेंगे जेब्रॉनिक्स के ट्रांसफॉर्मर कीबोर्ड से। देखेंगे क्या डिफरेंसेस है, कौन आपको कीबोर्ड लेना चाहिए, क्या कि दोनों का कॉस्ट ऑलमोस्ट सेम पड़ रहा है। अभी जस्ट 1 वीक हुआ है मुझे ये एचपी का कीबोर्ड लिए हुए, बट इससे पहले मैं जेब्रॉनिक्स का ट्रांसफॉर्मर यूज़ कर रहा था। वो भी काफ़ी अच्छा कीबोर्ड था। ये कीबोर्ड काफ़ी काफ़ी सही था, आरजीबी कीबोर्ड है, बट मुझे एचपी का कीबोर्ड लेने की क्यों ज़रूरत पड़ी वो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के एंड तक। डिज़ाइन वाइज काफ़ी सही है, लुक और फील अच्छा होता है। इसको आप टाइप करते हैं तो क्लिकीनेस है इसमें। एक बटन में शार्प एजेस नहीं है, आप देख सकते हैं, कर्व्ड है। आपको हाथ इधर से उधर स्लाइड करने में कोई इशू नहीं आने वाला है। ये काफ़ी एक अच्छी चीज़ है इस कीबोर्ड की। एक छोटा सा फीचर और है इसमें, इसको ऑन करने से आप एचपी का लोगो ग्लो होता है। इसके वायर्स भी काफ़ी लंबे हैं, और दो वायर की क्वालिटी उतनी अच्छी मैं नहीं कहूँगा, बट लेंथ ठीक ठाक अच्छा समझ लो लेंथ है वायर का। अगर तुम्हारा छोटा हाथ है तो आराम से यहाँ से वहाँ पहुँचने में कोई इशू नहीं आएगा। छोटे हाथ वालों के लिए काफ़ी सही कीबोर्ड है ये। गेमिंग के लिए ऑन एवरेज समझेंगे हम इस कीबोर्ड को। तुमको अमेज़ोन 1150 में मिल जाएगा ये कीबोर्ड, बट मैंने ऑफलाइन स्टोर से लिया था तो मुझे 950 बस पड़ा। बैक कुछ ऐसा है कीबोर्ड का, यहाँ पर मॉडल दिया हुआ है कीबोर्ड का, और एक तो स्टैंड करने के लिए कीबोर्ड का ये भी दिया हुआ है। और प्लास्टिक काफ़ी सही है, प्लास्टिक बोलूँगा मैं कि इस कीबोर्ड का प्लास्टिक काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है। और एक बात और, ये जो है ये फील हो रहा है मेटल जैसा। और एक चीज़ नोटिस किया मैंने, या कीबोर्ड को यहाँ पुश करेंगे तो देखो इस तरफ से मूव हो जा रहा है ये, मतलब एक साइड लग रहा है रबरिंग कम मिला है इसको, जबकि देखने पे साफ पता चलता है कि दोनों साइड रबर दिया हुआ है। बट फिर भी ये जो है मूव कर जा रहा है इधर से, पता नहीं क्या रीज़न है इसका। ये रहा हमारा जेब्रॉनिक्स का ट्रांसफॉर्मर कीबोर्ड जो मैं ऑलरेडी यूज़ कर रहा था पहले। इसके बाद मैंने ये कीबोर्ड लिया है, तो अब देखो इसमें क्या सीन है। ये कीबोर्ड भी काफ़ी अच्छा था, गेमिंग कीबोर्ड है ये भी। हाँ, अगर आपका हाथ बड़ा है तब आपके लिए बेटर रहेगा ये, क्योंकि मेरा हाथ काफ़ी बड़ा है तो यहाँ पर एक थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है इस जगह पे हाथ रख के टाइप करने में। ठीक है, यहाँ पर अपना थंब अप रख के कर सकते हैं टाइप। दूसरी चीज़ इसमें अच्छी बात ये है, सबसे ऑब्वियस डिफरेंस क्या है, देखो सबसे ऑब्वियस डिफरेंस ये है, इसका ये जो केबल है ना ये ब्रेडेड है, तो ये काफ़ी मजबूत केबल है। कंपेयर करूँ मैं इस एचपी वाले के, तो ये नॉर्मल सा रबर का केबल दिया हुआ है इसमें एक सिस्टम और है, यहाँ ये एक डेडिकेटेड बटन है जिससे आपका आरजीबी का कलर चेंज होता है, देख सकते हो, ऑफ भी कर सकते हो। और साथ ही साथ इस कीबोर्ड के साथ आपको यहाँ इसके साथ एक माउस भी मिलेगा ट्रांसफॉर्मर्स के साथ। इस कीबोर्ड का आपको अराउंड 1000 प्राइस पड़ जाएगा, ऑफलाइन लो तो और सस्ता मिल जाए, कोई ठीक नहीं है। तो आपको यहाँ कीबोर्ड प्लस माउस 1000 में मिल रहा है, प्लस इसका वायर ज़्यादा अच्छा है, ब्रेडेड है वायर, और थोड़ा सा लेंथ भी ज़्यादा है एचपी वाले कीबोर्ड से। ठीक है, तो अब मैं बताता हूँ कि मैंने इस कीबोर्ड को क्यों लिया है। तो इतना सारा अच्छा फीचर है जेब्रॉनिक्स कीबोर्ड में, तो अब बात आती है कि आखिर मैंने ये कीबोर्ड क्यों लिया। तो मैं आपको दिखाता हूँ, बस ये एक सोल रीज़न है मेरे एचपी का कीबोर्ड लेने का। अब आप देख सकते हो मेरा इस एचपी के कीबोर्ड को लेने का रीज़न क्या था। ये रहा हमारा जेब्रॉनिक्स का ट्रांसफॉर्मर कीबोर्ड, और ये रहा हमारा एचपी का कीबोर्ड। समझ आई? यहाँ दिया हुआ आपको
बैकलिट कीबोर्ड। एक्चुअल में आप अंधेरे में बैठ के टाइप कर सकते हैं। जो लोगों का आदत है अंधेरे में कीबोर्ड गेम खेलना या कोडिंग करना, उनके लिए बेस्ट हमको कोडिंग करने की ज़रूरत पड़ती है, तो मोस्टली मैं रात ही में करता हूँ लाइट ऑफ करके। तो मुझे ये कीबोर्ड ज़्यादा बेटर लगा अपने यूज़ के लिए। बट अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो काफ़ी सही है, ये भी कोई इशू नहीं है। दोनों कीबोर्ड में दोनों ही काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है।